हाय फैमिली, ये 2.5 किलो का हाथ किसी पे पड़ता है ना तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। अरे यार, ये 2.5 किलो का हाथ किसी आदमी के ऊपर पड़ने वाला नहीं है। अंकल जी, या तो आप कैमरे में देख लीजिए या तो अपनी थाली में देख लीजिए। नहीं, वो अभी आप ही के पेट में जाएगा इतना सारा। अंकल के मूड में ना इस वक्त मैं समझ रहा हूँ, एक्साइटमेंट इतनी है, मन में लड्डू नहीं कतई परमाणु बम फूट रहे हैं। Well, wait a second. ये पड़ने वाला है, यहाँ पे है 1.5 किलो का मुर्गी, उस पे पड़ने वाला है। इंडिया में मुर्गियों की कमी क्यों हो रही है अब समझ आ रहा है। अभी ये पूरा कम से कम 1.5 किलो का है। ये एक थोड़ा सा बड़ा है, बाकी का थोड़ा सा 1.5 किलो से कम है, लेकिन 4 केजी अराउंड, सब तीनों मिला के 4 केजी है। अरे अंकल, इतना खा लेंगे तो कल बाथरूम में मजा आएगा। चैलेंज एकदम टफ होने वाला है। कितने समय में खत्म होगा मुझे नहीं पता है, लेकिन देखते हैं अभी ये मैं पूरा खत्म करता हूँ या नहीं करता हूँ। लोग अकेले में चैलेंज लगा कैसे लेते हैं यार, लगाना किसी के साथ लगाओ चैलेंज। इस आवाज को जरा ध्यान से सुनना। इस तरह के बहुत होंगे इस वीडियो में, इसलिए बता रहा हूँ। अगर खाना खा रहे हो तो रहने दो, वरना आगे चल के पछताना पड़ेगा। इसके आगे तुम्हारी मर्जी। तो चलो मैं शुरू कर देता हूँ। अभी कहाँ से शुरू करूँ? लेग पीस से शुरू करता हूँ। देखिए, हाँ, जनता के मुंह में दे दो, स्क्रीन से बाहर निकाल दो, हम भी खाएंगे। दो चिकन लेग पीस। अरे अंकल, कैमरे के इनबिल्ट माइक से क्या फ़ायदा होगा। आप एक नया माइक लीजिए, उसको अपने मुंह के अंदर डालकर आवाज़ कीजिए, सबको आराम से सुनाई दे, क्लियर वॉइस भी आएगी। कल आपको सच्ची मुच्ची में बाथरूम में मजा आने वाला है। A few moments later. बहुत स्पाइसी है। अरे अंकल, कम से कम अपनी सेहत का तो ध्यान कर लो। Another few moments later, वरना वीडियो लंबी हो जाएगी। पूरा फिनिश हो गया, बहुत हालत खराब हो गई, यहाँ तक आया। कल इनके कमोड में कुछ ऐसा सीन देखने को मिलेगा। पूरा फुल पेट पूरा भर गया। नहीं, हमें लगा कि 3 मुर्गियां खाने के बाद अभी भी आपको भूख लगी है, हैं? यही लगा ना।
बोल तो ऐसे रहे जैसे 3-3 मुर्गियाँ खाने के बाद भी अभी भी इनका पेट खाली है। खैर, इनको अब हम यहीं छोड़ते हैं और अब हम चलते हैं अपने अगले कंटेस्टेंट की तरफ, जो कि मोमोज खाती हैं, वो भी बच्ची बनकर। एक नज़र डालते हैं इन पर, फिर हम आगे की बात करेंगे। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ऐसे ही पोलियो की खुराक न लेने से पोलियो आपके बच्चे को पकड़ सकता है। भारत पोलियो मुक्त है पर दुनिया नहीं। ये वायरस दोबारा देश के अंदर प्रवेश कर सकता है। इसलिए जन्म से लेकर के 5 साल तक हर बार अपने बच्चे को पोलियो की खुराक दिलवाइए। मम्मी, पापा, आप लोगों ने मुझे पोलियो लगवाया है ना? क्योंकि मुझे बड़ा होकर ये कतई नहीं बनना है। ये क्या है यार कर रही है? आंटी, तुम्हें शायद सही में पोलियो की जरूरत है, तुम्हारी हरकतें बता रही हैं। अरे ये क्या, आपके भी फ़ोन में इनबिल्ट माइक है यार? एक नया माइक लीजिए, उसको अपने मुंह के अंदर डाल के अच्छे से आवाज़ कीजिए, सुनाई भी देगा। आवाज़ करना है तो सही से कर लीजिए। मोमो खाओगे? हाँ, मुझे चाहिए। मुझे बाकियों का नहीं पता पर मुझे चाहिए। नहीं, मैं सही बता रहा हूँ, मुझे चाहिए। स्क्रीन से बाहर हाथ निकालिए, मुझे दीजिए आप। नहीं, क्या है यार, ये तो बच्चों से भी अजीब हरकतें कर रही हैं। खैर, मैं भी खा रहा हूँ मोमोज। खाओगे मोमो? चिकन मोमो। ये आंटी ना सही में अजीब हैं। इनका बैकग्राउंड म्यूजिक ही सुन लो, लग रहा है फूड चैलेंज नहीं, संदीप माहेश्वरी जी के सेशंस चल रहे हैं। अटेंशन डेफिसिट आगे क्या है? हाइपर एक्टिविटी सिंड्रोम। मतलब कि माइंड हमारा हाइपर एक्टिव मोड में है। यस सर। जिसकी वजह से हमारी अटेंशन। A few moments later. अभी मोमो से पेट कहाँ भरा है, अभी तो चिकन सूप भी बाकी और बिरयानी भी है। মানুষের ভুলে দিয়েছি, নাম বলবো না। এবার একটু সুপটা খাওয়া যাক। ये चम्मच केवल दिखाने के लिए है, अभी देखना पूरा बाउल उठा लेंगे। চিকেন স্যুপ। कहा था ना, बोला था ना, देखा पूरा बाउल उठा लिए एक बार में ही। अभी सब लोग इन आंटी का चेहरा देखना, बिरयानी आएगी, मजे बर्दाश्त नहीं हो पाएंगे। बिरयानी का ही इंतजार है इन आंटी को। এটা আমি আমার বেরিয়ে अभी तो असली चीज आई है, चेहरा तो ये देखो इनका जरा, मजे बर्दाश्त नहीं हो पा रहे हैं। এটা রাখবো ঠিক না? এটা তোদের জন্য রাখবো না, পুরোটাই খেয়ে নেবো। अरे इसको आपने चम्मच से कैसे खा लिया यार, ये तो जादू हो गया। স্যুপটা এতগুলো কি রয়ে গেছে, বাকি সব আমি খেয়ে ফেলি। Well, wait a second. ये कौन सी हरकत कर दी आंटी आपने? ना, ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। आप इतना सब ले आई खाने को और आपने बिरयानी लास्ट में छोड़ दिया। उसके बाद वीडियो को टाटा बाय बाय, लाइक शेयर सब्सक्राइब बोल कर वीडियो को छोड़ दिया और उतना खाना वेस्ट हो गया। क्या बात है? नहीं सही है, क्या बात है? बाय बाय। तो यार बस आज के लिए इतनी मजदूरी, लेकिन वीडियो काटना मत। देखो यार, अभी मैं तुम लोगों से इतना ही कहना चाहूँगा कि अभी देश में बहुत बुरा वक्त चल रहा है। कई लोग ऐसे हैं जिनको 2 वक्त का खाना भी सही से नहीं मिल पा रहा है, वो लोग भूखे सो रहे हैं। तो मैं तुम्हें ये कहना चाहूँगा कि फूड चैलेंजेस मत करो इस वक्त, और अगर करो तो फिर ऐसा करो कि वो खाना वेस्ट ना जाए। यार मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा लास्ट में। तुम उस खाने को किसी को दे सकते हो, उससे उसका पेट भर जाएगा। नहीं तो यार, अगर तुम लोगों को आज की वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। यार देखो, सब्सक्राइब करने के लिए तुम्हें सब्सक्राइब के बटन पर लटक कर नीचे जाकर पिन कोड डालना है, ऐसा कुछ नहीं करना है। तुम्हें बस सब्सक्राइब को एक बार छू देना है, वो अपने आप लाल हो जाएगा। हाँ तो यार, अब मैं भी चलता हूँ, मुझे भी अब मोमोज़ को
कर करके खाना है। तो यार बाय, तुम सबसे मुलाकात होगी फिर से एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे छुट्टी दे।